वेलकम टू एसके चैनल। आज आसाम के गुवाहाटी में कंटिन्यू बारिश हो रही है, सुबह से लगातार हुए जा रही है। साथ ही साथ हवा भी चल रही है काफ़ी तेज़। अभी थोड़ी बारिश कम हुई है, स्लो हो चुकी है थोड़ी सी बारिश। बेचारा बंदर देखिए बारिश में भीग रहा है। बारिश काफ़ी ही स्लो हो चुका है, काफ़ी कम हो चुका है, बहुत धीरे धीरे हो रही है। देखिए आसमान में फिर से बादल छा रहे हैं। ये देखिए फिर चालू हो गया बारिश। ऐसे ही सुबह से कंटिन्यू बारिश हो रही है और हवा के साथ हो रही है। बारिश तो कम हो चुकी है, स्लो हो गया है बारिश, पर आप देख सकते हैं कि आसमान में किस तरीके से फिर से बादल छा रहे हैं। पूरे आसमान में बहुत ही काला बादल छा रहा है और ये फिर रेनिंग होगा। मैंने आप लोगों से पहले ही कहा था कि काले बादल छा रहे हैं, फिर बारिश आएगी। और ये देखिए बारिश आ गई फिर से तेज़ी से, और साथ में हवा भी बहुत तेज़ से चल रही है। धन्यवाद, थैंक यू दोस्तों। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। बाय।